तो कफ सिरप मामले से जुड़ी बड़ी खबर है। नागपुर में भर्ती बच्चों का सीएम ने हाल चाल जाना और नागपुर एम्स में भर्ती मासूमों को देखने पहुंचे सीएम डॉक्टर मोहन यादव। भर्ती बच्चों के स्वास्थ्य का उन्होंने हाल जाना है। तो मुख्यमंत्री नागपुर एम्स पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने मासूमों का हाल चाल जाना है जो अस्पताल में भर्ती हैं। साथ ही मेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स से भी उन्होंने बातचीत करी है। तो मुख्यमंत्री नागपुर एम्स पहुंचे थे, जहां भर्ती मासूमों को मुख्यमंत्री ने देखा, उनका हाल चाल जाना और डॉक्टर से भी बातचीत करते नजर आए हैं। इस बात का भी आश्वासन दिया है कि कुछ भी जरूरत पड़ेगी तो वो हर संभव मदद के लिए तैयार है। इस बात का आश्वासन भी दिया और साथ ही मुख्यमंत्री ने इस बात की जानकारी दी है कि कंपनी जिसने इस सिरप को बनाया था उसके मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। पूछताछ भी उससे की जा रही है और किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। तो मुख्यमंत्री नागपुर एम्स पहुंचे थे, जहां भर्ती बच्चों का उन्होंने हाल चाल जाना है और साथ ही अस्पताल प्रबंधन और डॉक्टर से भी मुख्यमंत्री ने बातचीत की है। आज मैं नागपुर में एम्स के इस स्थान पर हमारे जो जहरीली कफ सिरप पीने के कारण से जो घटना हुई है, उन बच्चों के घायल बच्चों से मिलने, बीमार बच्चों से मिलने आया हूँ। और जहाँ जिस प्रकार से हमने प्रशासन को ताकीद किया है, नागपुर प्रशासन भी चिंता कर रहा है, एम्स के डॉक्टर भी चिंता कर रहे हैं मेरे बारे में से किसी को कष्ट नहीं आए और जितना जो बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कहा किसी बात की आवश्यकता हो, यहाँ से कहीं ले जाकर एम्बुलेंस लगाना हो या कहीं भी, तो हमने कहा नहीं, जितना बेहतर हो सकता करे भी रहे हैं और उम्मीद करेंगे कि जितना जल्दी अच्छे हो जाए, स्वस्थ हो जाए, सारी व्यवस्था सरकार के द्वारा से करें। हमारी सरकार ने कहा कि कोई भी अपराधी है, जैसे दवा निर्माता अपराधी है, हमारी पुलिस उसको तमिलनाडु भी गई है, वहाँ से भी पकड़ा है और हम जो भी जहाँ भी होगा, जो गलती करेगा हमारी पुलिस उसको छोड़ने वाली नहीं है, सरकार छोड़ने वाली है। हमने निर्देश दिए हर हालत में कठोर कार्रवाई करें। और मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप का कहर जारी है। जहरीले कफ सिरप से 20 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है और अब मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में हड़कंप मचा है। अब इस मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। कफ सिरप बनाने वाली कंपनी का मालिक रंगनाथन गोविंदन पुलिस की गिरफ्त में है। बताया जा रहा है कि एमपी पुलिस की टीम चेन्नई पहुंची, उसे गिरफ्तार किया, उसे हिरासत में लिया। वहीं नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने सीबीआई जांच की मांग की है और सरकार से पीड़ित परिवार को इलाज की पूरी राशि देने की मांग की है। वहीं पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने स्वास्थ्य मंत्री पर निशाना साधते हुए कहा कि सैंपल छिंदवाड़ा से भोपाल आने में कई दिन लगे हैं, क्या स्वास्थ्य मंत्री की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? अंतर्राज्यीय मामला है। जेपी नड्डा मंत्री है केंद्रीय, क्या वो इसको सीबीआई को सौंपेंगे? क्या आपके इनकम टैक्स, आईटी सब जितनी आज कहाँ गई एजेंसियां? किन्ने भ्रष्टाचार किया? किन्ने इनको परमिशन दी? किन्होंने कमीशन लेके परमिशनें दी? क्या उन सबको आप सिस्टम के जो जवाबदार लोग हैं उनके उस पर जिम्मेदारी तय करने के लिए आज आपकी? और जो लोग बीजेपी के लोग बयान दे रहे हैं, मैं इन बयानों को बड़ा घटिया मानता हूं, क्योंकि लगता है उनमें इंसानियत नहीं है, उनमें भावना नहीं है। जिस परिवार से मैं कल मिल के आया, हर परिवार से मिल के आया जो कर्ज में डूब गए, किसी ने ऑटो बेचा, किसी ने अपनी ज़मीन गिरवी रखी, किसी ने पूरे परिवार की सोना चांदी गिरवी रखी। तो इन बातों को हमें सोचना चाहिए कि हमें उन्हें जो दर्द उनको जीवन भर मिला है, वो दर्द से तो उभर नहीं पाएंगे, लेकिन हमें उन्हें कर्ज माफ़ करके, उनके बिल भर के हम उनको सांत्वना दे सकते, एक उनके दुख में कुछ कमी कर सकते। इस पे क्यों नहीं बात करना चाहती है? जिस दिन ये घटना जानकर हुई थी, उस दिन उप मुख्यमंत्री जी स्वास्थ्य विभाग के, उन्होंने उस दिन क्लीन चिट दे दी थी कि नहीं दी थी? बिना जांच के क्लीन चिट दे दी थी। उसकी जिम्मेदारी उनकी नहीं आती क्या? आज ही मैं देख रहा हूँ कि वहाँ पे जो टेस्ट के लिए, लैब टेस्टिंग के लिए भेजा गया, छिंदवाड़ा से भोपाल आने में 6 दिन लगे। ये गंभीरता है सरकार की। उप मुख्यमंत्री स्वास्थ्य विभाग
वो तो इस्तीफा दे देना चाहिए। तमिलनाडु सरकार का जहाँ तक सवाल है, इसमें ये क्यों भूल जाते हो कि इसमें केंद्र सरकार की परमिशन भी लगती है कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी। और ज्यादा जानकारी लेंगे, संवाददाता दीपक द्विवेदी हमारे साथ भोपाल से जुड़ गए हैं। दीपक, एक तरफ मुख्यमंत्री नागपुर एम्स पहुंचते हैं, वहां पर जो बच्चे भर्ती हैं उनसे मुलाकात करते हैं और डॉक्टर से भी बातचीत करते नजर आते हैं। दूसरी तरफ प्रदेश की बात करें तो यहां पर सियासत भी देखने को मिल रही है, जहां इस्तीफे की मांग की जा रही है। इसी के साथ ही अब सीबीआई जांच की मांग भी इस पूरे मामले में की जा रही है। जी बता दें कि लगातार विपक्ष का जो काम है आरोप लगाना, और आरोप के साथ सीबीआई जांच की विपक्ष मांग कर रहा है और पूरे प्रदेश भर में इसको लेकर अब विपक्ष अलख जगाने के लिए आज शाम को कैंडल मार्च भी निकालते हुए नजर आएगा। फिलहाल इस पूरे मामले की संवेदनशीलता के साथ मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज एम्स भी पहुंचे। नागपुर पहुंचकर उन्होंने उन पीड़ित परिवारों से आज फिर बातचीत की और उन बच्चों का भी हालचाल जाना जो अभी इस समय जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं और लगातार उनके इलाज को लेकर अब सरकार भी खर्चा वहन कर रही है। पर वहीं इसके इतर अगर कांग्रेस की बात करें तो वो सीबीआई जांच की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसको लेकर अब जो राज्य सरकार के मंत्री हैं, राज्य मंत्री, उन्होंने भी कहा है कि हम केंद्र से इसको लेकर समन्वय बनाएंगे, नरेंद्र शिवाजी पटेल, और हो सकता है कि आने वाले समय में इस पूरे मामले में सीबीआई की जांच की जाए, क्योंकि ये अब एक स्टेट का मामला नहीं है। तमिलनाडु से जुड़ गया है, राजस्थान से जुड़ा है और मध्य प्रदेश से जुड़ा है। इसके अलावा अन्य जो राज्य वहाँ पर भी ये पूरी तरीके से कोल्ड ड्रिंक सप्लाई हो रही थी और लगातार अब इस पूरे मामले में सीबीआई जाँच होगी तो इसका एक स्तर जरूर बढ़ेगा। फिलहाल देखना होगा आगे सरकार क्या निर्णय लेती है, पर जो आरोपी मुख्य है उसे पकड़ लिया गया है और जल्द ही छिंदवाड़ा लेकर टीम पहुंचेगी। उसके बाद आगे देखना होगा क्या खुलासे बिल्कुल, और कौन कौन लोग इसमें शामिल थे जिसकी वजह से ये पूरी जो घटना है वो निकल के सामने आई। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए।